صلى سيدنا نبينا خير الهدي نبينا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا ولا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال النبي سيدنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر أحزم اللذات. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا خير البرية ولنا محمد وعلى آل سيدنا نبينا ولنا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. الله پاک سبحانه وتعالى نے اس دنیا کے اندر ایک خاص نظام، اپنی خاص حکمت، خاص مصلحت اور خاص قدرت کے ساتھ چلایا ہے. وہی نظام چل رہا ہے اور خدا کے حکم سے وہی نظام چلے گا. اس نظام کا ایک خاص اور اہم سلسلہ یہ ہے کہ یہاں پر جو آیا ہے وہ رہنے کے لیے نہیں آیا ہے، جتنے ہیں وہ سب جانے کے لیے ہی آئے ہیں. اللہ پاک سبحانہ وتعالیٰ نے یہ نظام ہی ایسا بنایا ہے کہ جو دنیا میں ابھی آیا نہیں ہے اس کے آنے سے پہلے ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب وہ اپنے ماں کے مقدس شکم میں ہوتا ہے تب ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو باتیں طے فرماتے ہیں اس کے لیے، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ دنیا کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم آنے کے بعد اس کا ٹائم کتنا ہوگا. تو گویا آنے سے پہلے ہی جانے کی تاریخ متعین ہو جاتی ہے. اور جو اہم سفر ہوتا ہے نا، اس کے سلسلے میں اسی طرح کیا جاتا ہے. آپ حج پہ جاتے ہیں تو دنیا کے مقدس اور محبوب اور عظیم الشان سفر میں ہے حج. لیکن جو حاجی بھی جاتا ہے، حاجی جانے سے پہلے واپسی کا ٹکٹ اس کا متعین ہوتا ہے. ایسا نہیں کہ وہاں جا کے طے کریں گے، پہلے سے عمرے میں جاتے ہیں تو جانے سے پہلے اس کا واپسی کا ٹکٹ متعین ہوتا ہے دنیا میں. اور حضرت شیخ کیا جاتے ہیں، حضرت اقدس اپنے شیخ و مرشید کہا جاتے ہیں. یہاں کے بہت سے حضرت، حضرت الہ آباد جاتے ہیں، حضرت الہ آبادی کے یہاں حضرت اولا، کوئی بمبئی جاتا ہے، ہم لوگ بمبئی جاتے ہیں، حضرت جو بھی اللہ والے کے یہاں جاتا ہے جماعتوں میں جاتے ہیں. تو جانے سے پہلے ہی آنے کا ٹکٹ بک کر لیتے ہیں. تو عظیم نظام کا ایک عظیم یہ سلسلہ ہے کہ جو اہم سفر ہوتا ہے اس کی اہمیت کے لیے ہی اس میں آنے جانے کا پہلے سے طے کر دیا جاتا ہے. تو دنیا میں آنے والا ہر آنے والا اہم سفر پر آیا ہے
आया नहीं, भेजा गया है, अल्लाह ताला ने भेजा है। तो जब टिकट वहीं से रब सुभान अज़्ज़ वजल ने हतमी तौर पर तय कर दिया है तो उसमें कोई आगे पीछे नहीं कर सकता है। दुनिया के टिकट में तो कभी आगे पीछे भी कर सकता है, लेकिन उनका जो मुतय्यन हुकूमत फैसला है उसमें कोई टिकट नहीं कर सकता, तय नहीं कर सकता, आगे पीछे नहीं कर सकता। उसमें से एक ये है कि वो कब, उसकी मुद्दत कितनी होगी। दूसरे है कि वो खुशबख्त है, सईद है, अल्लाह हम सबको खुशबख्तों में शामिल करना है, या इसके उल्टा है, वो भी तय हो जाता है। तो इस तरह जाहिर होने के अवकात अलग अलग होते हैं लेकिन फैसला तयशुदा होता है। तो ये अल्लाह का एक हुक्म है और उनकी एक हिकमत है, उनका हुक्म भी है उनकी हिकमत भी है। और हिकमत जो होती है ना वो बंदे के नफा के लिए होती है। हम और आप जो कुछ भी करते हैं तो उसमें यूँ महसूस होता है कि दुनिया वालों का हुक्म कभी अंधाधुंध भी होता है, एकदम इस तरह से वसूल किया कोई और पकड़ा गया कोई और, दुनिया के अंदर होता है। लेकिन अल्लाह हाकिम भी है और हकीम भी है, और हकीम क्योंकि हर हुक्म में बंदे का नफा है। तो मौत हयात अल्लाह ने अपने कब्जे में रखा है, ये किसी को दिया ही नहीं है। हम सब उसी हुक्म के तहत चल रहे हैं, बस अल्लाह सुब्हान तआला समझ जानते हैं कि अल्लाह की अमानत है, हिस्सा है। जब तक दिया था इस तरह देने में जैसे खुशी और देने में जैसे सवाब रखते हैं, अब गम में ले लिया, बंदे को गम हुआ, अल्लाह ने अमानत अदा की थी, अब अल्लाह ने वापस ले लिया, अब बंदे को गम होगा। तो इस गम में भी अल्लाह ने इतना मोहब्बत भरा इनाम रखा कि जब जब गम ताज़ा होगा तब तब सवाब ज्यादा मिलेगा। दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जो किसी के गम पे कोई चीज बढ़ा देना, लेकिन हमारे महबूब प्यारे महबूब रब अल्लाह सुभान अल्लाह इतने महबूब हैं कि ईमान वाले को अगर एक कांटा भी चुभे, कांटा तो बहुत दूर की बात है, एक चीज यहाँ रखी थी भूल गया कहीं और रख दिया, अब वो तलाश ना आए, तलाश करने में जो उसको मशक्कत हो रही है, जहमत हो रही है, फिक्री इस्तराब और कुल्हन महसूस कर रहा है, तो खुदा ताला इस पर भी उसको खास सवाब देते हैं। ईमान की बरकत से बंदे की जिंदगी भी कीमती होती है और मौत भी कीमती होती है। ये तो खत्म दुनिया की जिंदगी होने वाली है, खत्म है, पर असल आखिरत है। वहां का सारा मरहला ईमान की बुनियाद पे अल्हम्दुलिल्लाह तय होगा। इज्जत राहत ईमान वाले को और तकलीफ मशक्कत बेईमान को, अल्लाह हिफाजत फरमाए मुशरिक से। तो इसलिए हम सब यहाँ जमा हुए हैं, हमारे एक महबूब और बहुत ही प्यारे जो बहुत ताल्लुक रखते थे हम लोगों से, और इस पर कोई भी सुनेगा तो उसको गम होता है। तो गम होना ये तबीयी है और सबर इसी पर आदमी करता है और सवाब इसी पर मिलता है। हम और आप सोचें कि ये एक वाकया अल्लाह उस मरहूम की बख्शिश फरमाए, मग़फ़िरत फरमाए, उसका दर्जा बुलंद करे और उसको ज़रिए नजात आखिरत का खानदान के लिए, माँ बाप के लिए, बहनों के लिए, पूरे गांव के लिए बख्शिश का, मग़फ़िरत का, उम्मत के लिए अल्लाह रहमत का ज़रिया बनाए। जवानी में अल्लाह के हुजूर वो चले गए, ये जो भी सुनता है एक गम होता है, दिल को ठेस लगती है। हमने जब इस वाकये की खबर जैसे हुई उसी वक्त फ़ोन से दो दिन पहले जिस दिन जनाजा था उसी वक्त ऐशा के बाद हमने हजरत को खबर किया, बम्बई हमारे शेख मुर्शिद हमने राना साहब अहमद बगत यहाँ तशरीफ ला चुके हैं। सख गम हुआ, दुआ की, अजीब हाल सुन के गम हुआ, और आपको आपके घर वालों को सबको कहा था मेरा सलाम पहुंचा देना और दुआ भी पहुंचा देना, मग़फ़िरत की दुआ की, बात ख़त्म हो गई। मगर आपको खबर दें कि दूसरे दिन
तकरीबन 9:30 बजे मैं क्लास में पढ़ा रहा था तो हजरत का खुद वहां से फोन आया। अब जब तालो वहां से खुद फोन आया, तो क्या हुआ उस शहीद बच्चे का क्या हुआ, सब तदफीन हो गई। फरमाते थे मैं कुरान शरीफ पढ़ रहा था और कुरान शरीफ पढ़ते पढ़ते एक बार ख्याल आया उस बच्चे का, तुम्हें ख्याल हुआ अब क्या अल्लाह का एक महबूब वली कल्ब से दुआ कर रहा है। कितने लोगों ने दुआ की होगी कहने से, जो भी सुनता है एक गर्व होता है और मोहब्बत उभर आती है। जब एक बंदे का खुद बंदे के साथ मामला है, हमारे अल्लाह सुभान व तआला की शफ़क़त, मोहब्बत, इनायत, रहमत, खास फजल कितना आपकी तरफ मुतवज्जे होगा, बच्चे की वालदा की तरफ मुतवज्जे होगी, बहनों की तरफ मुतवज्जे होगी। हमारे पास अल्फाज नहीं कि हम उसको बयान कर सकते। एक बंदा जब बंदे पे इतना रहम खा रहा है तो हमारे अल्लाह सुभान अज़ल जो अरहमुर रहीमी है, जो ईमान वाले महबूब बंदे को अल्लाह गम देते हैं, हम देते हैं तकलीफ के लिए नहीं, हम देते हैं नवाजने के लिए, वो बहुत बड़ा इनाम देने के लिए, आखिरत और दुनिया बनाने के लिए उनकी शफ़क़त मोहब्बत, उनकी इनायत और रहमत कितनी होगी। और उन्होंने खास फरिश्तों को कितना हुक्म दिया होगा कि हमारे इन बंदों को संभालो। हम और आप आए बैठे ये जाहिरी जरिया, लेकिन एक जरिया अल्लाह सुब्हान व तआला फरिश्तों को भेजते हैं जो कहते हैं नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा। वो फरिश्ते आते हैं उस मरहूम की वालदा के पास, फरिश्ते आए आते हैं बहनों के पास, फरिश्ते आते हैं आपके पास, फरिश्ते आते हैं और वो कल्ब को ढारस बंधाते हैं, वो हिम्मत दिलाते, नजर नहीं आते, लेकिन कुरान कह रहा है कि नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा। ईमान वालों के साथ फरिश्ते कहेंगे हम तुम्हारे मुआमिन हैं, हम तुम्हारे गमखार हैं, हम तुम्हारे मदद करने वाले खास महबूब साथी हैं, दुनिया में भी आखिरत में भी। वो अंदर से सहारा देते हैं, कल्ब को मजबूत करते हैं। तो ये अल्लाह की रहमत बढ़ने का होता है, गम होता है, गम है, और अगर हम ईमान वाले हम इस पर राजी हैं, अल्लाह के हुक्म पर खुश हैं, क्योंकि हमारे खुदा हमारे हक में खैर और खैर ही खैर और खास फजल ही फजल फरमाएंगे। वो मरहूम एक तो तालिबे इल्म थे, दीन के तालिबे इल्म थे, दूसरे जवानी थी, तीसरे शहादत की उस पर गए। वो तो आखिरत का इंशाल्लाह बहुत बड़ा नजात का जरिया बन के गए, बहुत बड़ा। पहले से अल्लाह ने उनको बुलाया पूछाया, वो तो इंशाल्लाह वहाँ का बास बहुत सौदा है, बस उसका खुदा कितना नेमल बदल लेंगे हमारा तसव्वुर नहीं कर सकते। हमारे एक साथी थे, जब हम अरबी सोब में पढ़ते थे, अल्लाह उनकी मफरत फरमाए, अरबी 3 में जब पढ़ते थे, बहुत ही नेक साथी थे और उनकी कैफियत अजीब व गरीब थी कल्ब की। हम लोगों को जो दीन से खास तबलीग से दावत से मशायख से अल्लाह के नेक बंदों की खिदमत से खास जोड़ा ना, उसमें बड़ा हिस्सा उनका है। ऐसा नेक साथी मिल जाए तो वो रूट पे लाग लेता है। वो हम लोग पढ़ने के ज़माने में शेख शेख कहते थे, अजीब खास कैफियत थी रहमहुल्लाह। उनके पास बैठने पर ऐसा होता था कि दिल में बुरा ख्याल नहीं आता था। जो बड़े शेख के कल्बी रूहानी ताकत होती है खुदा ने उनको दिया था। तमाम अकाबिर मशायख से ताल्लुक था, हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह सदर अब्दुल जलपुर से बैठ थे वो, उनकी जो अलिया थी हाफिजा कुरान थी, मेरा ख्याल फारसी अवल वगैरह में शादी हो गई थी, जल्दी शादी कर ली थी, हाफिजा कुरान थी, एकदम जवान थे माशाल्लाह रहमहुल्लाह। उनके वालिद भी आलिम थे और बहुत बड़े हकीम थे। सोम में वो रुखसत हुए सालाना छुट्टी पर, हम लोग उनको पहुँचा कर गए। रास्ते में गए लाफियत नजीफा मफरत सुनाए, स्टेशन पर पहुंचे बस बुखार आ गया, तबीयत खराब, बहुत सख्त तबीयत खराब, एकदम जवान। और घर पहुंचते पहुंचते इतनी देर में खाली उनको अस्पताल ले गए और अल्लाह को प्यारे हो गए। उनका गम भूलता नहीं, जैसे हम लोग अपने शेख का और अपने आम्मा अब्बा का
और बहुत करीबी महबूब का कभी कभी ख्याल आता है, उसी तरह उनके जाने का काम होता है। हम लोग सब प्लान बनाए थे पढ़ने के जमाने में, आप आर्मी चार में पहुंचेंगे तो अब तकरार ऐसे करेंगे, किताबों को मतलब पूरे साल का प्लान बनाए। हम चले गए थे 10 दिन की जमात में, छुट्टी हुई फौरन जमात से वापस आए। फिर जब वहाँ से वापस आए, सालाना छुट्टी में ख़त्म हो गई, जब मदरसे आने लगे तो जौनपुर गए हजरत के यहाँ और जाके वहाँ तस्करा किया हजरत से, फिर बैठ हो गए। तो वहाँ पर हजरत ने खुद का आकर जो उनका नाम अब्दुल वहीद था रहे मौला, तो अब्दुल वहीद मरहूम के साथ ही वो तो अल्लाह को प्यारे हो गए। वहाँ सुना हमने और जो दिल पर चोट लगी है मैं आपसे बताने से, उनके वालिद ने जो जमात के जिम्मेदार थे हकीम थे, क्या सबर किया अल्लाह का। आप सोचिए जवान बेटे का जनाजा ले गए, वालदा कितना और शादी उनकी हो गई थी अलिया, तो उन्होंने ये क्या ताकतवर ईमान था, हर ईमान वाले का ईमान ऐसे ही है, ये कहा नहनो औलिया जो फरिश्ते साथ हो जाते हैं अल्लाह कलबी कुत देते हैं और वो जमाते हैं। ये अल्लाह की हिकमत है, मदद है, अल्लाह की मदद है। आखिरत में इंशाल्लाह जन्नत में सब साथ होंगे तो फिर वहाँ कम नहीं होगा, ये तो वक्त ही जुदाई है। वो तो चले गए जख्म देकर, जाहिर जख्म है, सवाब इसी पे मिलेगा, गुनाह की बख्शिश इसी पे होगी, लेकिन प्लस सवाब मिलेगा। हमारे अल्लाह के इतने महबूब हैं कि वो गम चोट लगी तो गुनाह भी माफ किया और प्लस उस पर सवाब भी दिया। दुनिया में ऐसा कोई नहीं हुआ। उनके वालिद साहब ने तदफीन के बाद कब्रिस्तान में सबको जमा किया और तसल्ली की तलकीन की बात वो कर रहे हैं, उन्होंने जो बयान किया सबर की, उनके वालिद साहब ऐसा वक्त था। अल्लाह ने बदल कैसा दिया उनको, अल्लाह किसके जरिए क्या बदल देंगे समझ रहे थे। माशा अल्लाह उनका खानदान, उनका छोटे भाई थे, छोटे भाई आए फिर अल्लाह ने उनको छोटे भाई की शक्ल में, वो बिल्कुल उनकी उनको जो सलाहियत थी उससे भी डबल हो जाने सलाहियत थी और माशाल्लाह अभी वो काम कर रहे हैं। तो अल्लाह पाक सुभान अल्लाह बड़े हकीम हैं और बड़ी हिकमत है, हम उन पर राजी हैं सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। उनका जो हुकुम है हमारे लिए वही बेहतर है, और हम तो जैसा हमने अर्ज किया कि हमें भी जाना है, लेकिन इस गम पे जो अल्लाह अजर अजीम देंगे और दुनिया भी बनाएंगे उसका तो आप हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। मैं अभी कुछ दिन पहले यहाँ हाजिर हुआ था, ऐसे वाकयात बहुत थे, कैसे कैसे गम के वाकयात। जी एक खातून थी, उनके किस्से में आता है कि शौहर का भी इंतकाल हो गया था और उसके बाद छोटा बच्चा खेल रहा था उनका, और मैं बहुत मुख्तसर में कर रहा हूँ ये किस्सा, उसमें फ़ज़ाइल आमाल में भी लिखा है। तो उसमें छोटा बच्चा खेल रहा है और चूल्हे में और देखती में पानी खोल रहा है, वो खेलते खेलते वहाँ पहुँचा, अब पानी गिरा और वो बच्चा पानी इतना भर का पानी गिरा, वो भी उसकी मौत का सबब बन गया, वो भी इंतकाल कर गया। अभी उसका गम ज़्यादा था इसमें, वो भी फिर कैसे सबर किया। और भी वाक़ इतना अजीब दर्दनाक वाक़ है, उसको आसान नहीं है बयान करना, मगर वो खुदा की बंदी का हिम्मत और कुव्वत भरा, हिम्मत और कुव्वत, और इसका ईमान इतना मजबूत और महकम था कि फिर वो अपने सब्र के और वास्ते से खुदा से दुआएं मांगती थी और फिर खुदा उस दुआ को कबूल करके हालात बदल देते थे, मुस्तजाबुल दुआ बन गई थी। अल्लाह किसके जरिए क्या दर्जा देंगे तसव्वुर नहीं कर सकते। वो तो हम लोग के मदरसे का तनाव, मदरसे का गम था। तो हमारे उस साथी का जब इंतकाल हुआ ना, तो मैं आपसे सही अर्ज करूं कि अकाबिर मशाइख के जो खतूत गए, वो खत हमने पढ़ा है उनके वालिद के नाम, हजरत अकदस प्रताप गढ़ी रहमतुल्लाह, नाम सुना होगा, हजरत मोहम्मद अहमद साहब प्रताप गढ़ी रहमतुल्लाह, हजरत इलाहाबादी अहमदम के शेख, हम लोग हजरत की खिदमत में हम लोग रहे, हजरत से मुआनका भी किया, हजरत के हाथ का खाया भी है, हजरत प्रताप गढ़ी रहमतुल्लाह की बात बता रहे, तो हजरत की खिदमत में सराफा इसको मोहब्बत है। हजरत का खत जो तादियती खत वो उस हमारे साथी के इंतकाल के बाद उनके अब्बा का नाम, ऐसा खत था जो पढ़ के गम हल्का हो जाता। हजरत मुफक्किर इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह का खत था, वो खत लिखा अली मियां रहमतुल्लाह अलैह खत, उनके वालिद को खत लिख रहे, वो खत मैंने पढ़ा, उसमें लिखा था
ये वालिद आपके बच्चे का इंतकाल सिर्फ खाली आपका खसारा नहीं है, कहा ये मेरा खसारा है, हमारी हमारे इदारे का दारुलूम मनतबे का खसारा है, दारुलूम का खसारा है, और फरमाया कि पूरी उम्मत का खसारा है। इसलिए हम इस गम में, आपके गम में आप तनहा नहीं है, हम भी शरीक हैं, हम भी आपसे यही कहते हैं, ये पूरा मजमा यही कहता है। हमारे तबकेसर के जो फलाह अदारे के असातिज़ा तलबा सब आ गए थे, और न जाने कहाँ कहाँ के उलमा मशाइख आए थे, पूरे खित्ते से आ गए थे, और अभी भी ताज़ियत का सिलसिला जो सुन आ रहे हैं, सब कह रहे हैं कि आपसे भी कह रहे हैं, पर उनकी अम्मा से भी कह रहे हैं, उनकी बहनों से भी कह रहे हैं, आपके खानदान से भी कह रहे हैं कि ये गम आपका खाली तना गम नहीं, ये गम हमारा भी है। हमारे सामने उस मरहूम भाई का पूरा जैसे तस्वीर है, वो दर्जे में खड़ा होकर के जैसे सबक सुनाता था इस अंदाज से, ये तनहा आपका गम नहीं, हमारा गम है, मिल्लत का गम है, उम्मत का गम है, पूरे गांव का गम है, लेकिन हम इस पर दिल से राजी, गम है लेकिन हम अपनी जबान से कोई ऐसी बात नहीं कहेंगे जो हमारे अल्लाह को ना खुश करे, हम तो अल्लाह को खुश करने की बात करेंगे। सैयदना आका मौला हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सोचिए हमारा सबसे बड़ा मोहब्बत और इश्क का जो मरकज है हमारे खुदा और आ हज़रत सल्लम है, हमारे ऊपर हमारे अल्लाह से बढ़कर कोई मेहरबान नहीं है। मैंने आपको कहा कि इस गम में जब इंसान के बस आपकी तरफ इतने मायल हैं तो अल्लाह की रहमत कितनी मुतवज्जे होगी, वो तो खुदा जाने, उस माँ के ऊपर अल्लाह की कितनी रहमत उतर रही होगी माँ को पता नहीं, वो तो अल्लाह दुनिया में जताएंगे, और मरने के बाद जो मिलेगा वो तो मिलेगा ही। उन बहनों पर अल्लाह की कितनी रहमत मुतवज्जे होगी, कोई बदला नहीं दे सकता सिवाय अल्लाह के, अल्लाह प्यारे हैं, उस पर तनहा ये गम आपका नहीं है, ये हम सब का गम है, मिल्लत का गम है, पूरी उम्मत का गम है। आका वाला सैयदना नबीना हज़रत अब्दुल सैयद मोहम्मद सल्लम तशरीफ ले गए, आपको खबर है ग़ज़वे में सहाबा गए थे, खबर लगी कि बहुत से लोग शहीद हो गए, एक सहाबिया रज़ी अल्लाह अन्हा मदीने पाक से निकल के गई, कोई मोहब्बत और गम इतना उम्मत का गम जितना आपने बांटा है कोई नहीं बांट सकता, आपको खबर नहीं होगी, हमें भी खबर नहीं कि जब उस भाई के उस आलम आखिरत में पहुंचने के बाद जहां उसने आसा सलम को खबर में देखा, हमने अब तक आसा सलम को खुलेआम नहीं देखा, लेकिन हमारे उस भाई को खबर में ज़ियारत हो गई, आसा सलम का चेहरा सामने आया और उसने देखा, देखने के बाद उसकी तो खुशी होगी तो खुदा को खबर है। ये गम एक आमाल वहाँ पेश होते हैं आप सल्लम के दरबार में, ये हाल पेश हुआ हर जुमेरात को हर पीर को उम्मत के हालात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका वाला सैयदना हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किए जाते हैं, ये गम की हालत पेश हुई होगी, माँ के गम की, आपके गम की, वालिद के गम की, बहनों के गम की, और पूरे गांव के गम की, उम्मत के कैफियत पे कितनी तवज्जो वहाँ से होगी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास अल्फाज नहीं है हम उसको बयान कर सकें। इस मोहब्बत की दुनिया ही अलग होती है, लेकिन आप जरा सहाबिया का वाकया हमारा खुद गौर से खाने ऐसे मौके पर सुने, और चूंकि आपने खुद फरमाया कि ऐ मेरी उम्मतियों अगर तुमको कोई किसी की जुदाई का गम का झटका लगे तो उस वक्त मेरी जुदाई के गम को सोच लेना, क्योंकि इससे बड़ा गम कोई नहीं है कि हज़रत सल्लम दुनिया में नहीं रहे, अगर दुनिया में कोई रहता तो खुदा के बाद आप सल्लम थे, आप रहते, लेकिन हमारे अल्लाह सुभान के अलावा न कोई रहा है न कोई रहेगा, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ ले गए तो हम तो खुद हम भी जाएंगे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा लका मा अख़ज़्ता व लका मा अतैता व कुल्लु शैइन इंदका बिअजलिन मुसम्मा, ऐ अल्लाह जो लिया वो भी आपका लिया हुआ था और जो हमारे पास है वो भी आप ही का है, और ये सब एक वक्त मुकर्रर के लिए है, हम भी आप ही के हुज़ूर खिदमत में आने वाले हैं मोहब्बत के साथ। तो हज़रत सैयदना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गम की खबर सहाबिया उस लड़ाई में खबर मिली कि बहुत बहुत सहाबा शहीद हो गए,
उस सहाबिया का वाकया रज़ी अल्लाह अन्हा, अल्लाह उनको गरीब की रहमत करे, दर्जा बुलंद फरमाए और उनकी बरकत से हमको भी हिम्मत, कुव्वत, हौसला, सब्र, कुव्वत, ईमान की ताकत, अल्लाह की मोहब्बत, आसा सल्लम की मोहब्बत अता फरमाए। सहाबिया मदीने पाक से निकल के रास्ते में आ गई, किसी ने खबर दिया कि तुम्हारे अब्बा शहीद हो गए। आप जरा सोचिए कैसी चोट लगेगी। दुनिया में बड़ी नेमतों में माँ बाप नेमत है, हर चीज को आम आदमी सेकंड टेबल चौबल कर सकते हैं, लेकिन असली माँ बाप एक ही मिलेंगे, एक ही मिलेंगे। बाप बाप इस रिश्ते का जान खबर मिले कर क्या पढ़ा, इन्ना लिल्लाह वा इन्ना इलैहि राजिऊन। हजरत ने फरमाया कि इन्ना लिल्लाह, फिर पूछते तो कोई बात नहीं, मगर बताओ कि आसलम कैसे है। ये एक ही गम था, आप सल्लम कैसे है। फिर आगे बढ़े, किसी ने खबर दी कि तुम्हारा बेटा शहीद हो गया। सोचिए जरा, बेटा शहीद हो गया, इन्ना लिल्लाहि वा इन्ना इलैहि राजिऊन, क्या हौसला हिम्मत था। माँ बहनों की हिम्मत और कुव्वत इतनी ताकतवर होती है कि तारीख में ऐसे बहुत से वाकयात हैं कि उसको पढ़ के आज भी हमको हिम्मत मिलती है। मर्दों के कदम जमते हैं। अल्लाह मरहूम के माँ बाप को, वालिदा को, बहनों को और सबको सब्र दे, कुव्वत दे, हिम्मत दे, और इस भाई की, हमारे भाई की इस जुदाई को खुदा हमारे लिए, आपके लिए, उनके खानदान माँ बाप के लिए दुनिया आखिरत की इज्जत का सबब बनाए। एक ही बात, बेटे के इंतकाल की खबर मिली, शहीद हो गए, इन्ना लिल्लाहि वा इन्ना इलैहि राजिऊन, कहा आसलम कैसे, इसकी खबर दो, कहा कि आप सल्लम बखैर है। फिर आगे बढ़ी, फिर खबर मिली कि तुम्हारा शौहर शहीद हो गया। अल्लाह अकबर, एक खातून और औरत के लिए दुनिया के अंदर अल्लाह सुब्हानहु तआला ने जो राहत, इज्जत और खास मदद का जो जाहिरी सहारा बनाया है, वो उसमें से एक बड़ा सहारा शौहर होता है। बाप का सहारा भी खत्म, बेटे का सहारा भी खत्म, और शौहर का भी सहारा खत्म। कैसे, लेकिन एक ही बात, इन्ना लिल्लाह पढ़ा और फरमा का आह, बताओ मुझे, ये बताओ कि आह सल्लम कैसे हैं। सब कहते हैं आप सल्लम तो खुश, आप सल्लम खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। इतने में आका बोला, सैयदना हजरत अक्दस फखरुल आलम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को खुद नजर पड़ गई, आप सल्लम का मुबारक चेहरा दिख गया, साहबिया ने देख लिया, मारे गम के सख्त गम है। क्या खूब तारीख में इतना जुमला कहा है, ऐसा खूबसूरत जुमला, वही हमारे आपके लिए इश्तीम है। हसीना का सल्लम सरस की हजरत आका मौला नबी हजरत मोहम्मद आका सल्लम, या रसूल सल्लम, अगर आप बखैरियत हैं, आप खुश हैं, आप राहत में हैं, तो कुल्लु मुसीबतिन बादका जुललु या नबी अल्लाह, अल्लाह के महबूब सल्लम, आपके बाद हमारे ऊपर हर मुसीबत आसान है, आप हैं तो हर मुसीबत आसान है। क्या मोहब्बत थी, हालात की सख्ती का और मुश्किलात की सख्ती का मुकाबला ये उम्मत अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के ताल्लुक, आज़ा सल्लम की मोहब्बत और ताल्लुक से करती है, तो खुदा ताला उसमें इज्जतों दुनिया आखिरत की संवारने के फैसले फरमा देते हैं। इसलिए मेरे भाई बुजुर्गो दोस्तों, हम सब जमा हैं, खासतौर से हम मरहूम के वालिद साहब से अल्लाह हिम्मत कुव्वत दे, उनको भी, हम सब को भी, और पूरे इस गांव को, सबको अल्लाह सुब्हान तआला इस मौत के जरिए हमें आपको सबक लेकर आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमाए। असल हक ये है, वो तो आप जानते ही हैं कि तालिब इल्मी की मौत वैसे भी अजीम मौत हुआ करती है। हमें हजरत मौलाना उमर साहब रहमतुल्लाह अलैह की बात बहुत, उससे अब तक इस मौके पर फिर याद आ गई, हम लोग मरकज में गए थे, बहुत पुरानी बात है, तो हजरत ने फरमाया कि अल्लाह के रास्ते की अल्हम्दुलिल्लाह शहादत और मौत सबको नहीं मिला करती है। हजरत ने फिर अपना किस्सा बनाया बताया, हजरत मौलाना उमर साहब रहमतुल्लाह अलैह, मैंने डायरेक्ट सुना अपने कान से, हजरत ने फरमाया कि मुझे, मेरी तबीयत बहुत खराब रहती थी, और ऐसे डॉक्टरों ने सब तय फैसला कर दिया था कि हजरत आपकी उम्र ज़्यादा नहीं है बस, तो हजरत ने फरमाया कि फिर मैंने क्या किया, घर वालों को जमा किया और अलिया को और सबको समझाया कि देखो मुझे जब डॉक्टरों के कहने के मुताबिक मरना ही है,
तो मुझे हुक्म दो, तुम लोग इजाजत दो, मैं खुदा के रास्ते में निकल जाता हूँ, तबलीग में चला जाता हूँ और जाके अल्लाह के रास्ते में ही मरूं। कहते कि मैं बिस्तर लेके निकला था अल्लाह सुब्हानअल्लाह के रास्ते में मरने के लिए, बीमारी थी एक शायद नहीं होती था, मरना ही तो मुझे अल्लाह के रास्ते मर गए। आज से ये तकरीबन 40-45 साल पहले का किस्सा है, जब हम लोग शायद मिश्कात में या पंजुम में पढ़ रहे थे या दौरे में होंगे, तब मरकज अपने हजरत उस्ताद की रिश्वत कहने पर गए थे, उनकी तश्कील पर हम लोग वहाँ गए थे। तो उस वक्त की बात है, हजरत ने फरमाया कि देखो मैं अल्लाह के रास्ते में गया, चिल्ला लगाया, वक्त खर्च हुआ, साल लगा, क्या लगा, कहा अल्हम्दुलिल्लाह इतना वक्त गुजर गया, तुम्हारे सामने बैठ के बयान कर रहा हूँ। और फरमाया उसके बाद मेरी शादी हुई और ये मेरे इतने बच्चे हुए, मौलवी साहब दाम बताता हूँ, ये भी हुए, ये भी हुए, और हजरत के जो सबसे छोटे साहबजादे हैं वो भी थे वहाँ। हम लोग उस वक्त अभी चारों में पढ़ते थे, तब गए थे तो हम लोग अपनी तरावी कुरान शरीफ में जमात में सुनाते थे, 10-10 सुनाते थे अपनी तरावी। तो मरकज में हुआ तो वो बोलने लगे कि आज ताक रात है, कोई है ऐसा जो पढ़ने वाला हो तो हम रात भर सुने। हमारे अमीर साहब ने हमको कहा कि हमारी जमात में नदवे के बच्चे हैं, उनके साथ हो जाए, तो उनके साथ जोड़ी लगी। तो हमने उनको फिर 17वां पारा से कई पारा सुनाया, रात में हम लोग तरावी पढ़े। ये और उसने पुरानी बात है जैसे आज लग रही है, अभी चारों की बात है। तो हजरत ने फरमाया कि देखो मौत तो है, उस पर कहा था कि अल्लाह सुब्हानअल्लाह के रास्ते की मौत सबको नहीं मिलती, मैं तो बिस्तर लेके गया था, फरमाया उसके बाद ये हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, और देखो कितनी तश्कील हुई, कितने काम कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अब उसके बाद हजरत का मिसाल उस वक्त हुआ जब हम दरगेसर में आ गए थे पढ़ाने के लिए, कितना लंबा। तो ये एक इज्जत की चीज़ है, वो अल्लाह ही जानते हैं। और मैंने आप अर्ज किया हम अपने सब के लिए कि एक सोचने की बात है कि जब एक इंसान का गम और रहमत शफकत एक भाई के साथ जब इतनी बढ़ गई है, तो आज अल्लाह के यहाँ कितनी रहमत होगी और फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से कितने मुतवज्जे होंगे। हमारे पास अल्फाज नहीं, असल तो तसल्ली अल्लाह देंगे और वही देते हैं। तो इसलिए इस गम पर सबर करना है, अल्लाह का हुक्म है। आज असलम के महबूब महबूब में महबूब बेटे हजरत इब्राहिम इंतकाल कर गए, उससे बड़ा महबूब बेटा कौन हो सकता। दुनिया में कोई भी महबूब बाप आसलम से महबूब नहीं हो सकता, दुनिया में कोई भी मुअज्जम माँ अम्मी जान खदीजा, अम्मी जान सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा से और तमाम उम्मात मोमिनीन से बढ़कर नहीं हो सकता है। कोई भी बेटा हजरत इब्राहिम से बढ़कर महबूब नहीं हो सकता है। लेकिन जब वो रुखसत हो गए, जब वो दुनिया से गए और आपने सबर किया, आप फरमाते हैं तो इन्ना बेफिराक या इब्राहिम लमहज़ून, ए इब्राहिम अलैन तदमा वलकल्ब यहज़न, ए इब्राहिम तुम्हारी जुदाई पर आंखें नम हैं, आंसू गिर रहे हैं, दिल जख्म खुर्दा है, लेकिन हम इस पर अल्लाह के हुक्म पर राजी हैं और हम वही बात कहेंगे जो हमारे अल्लाह को महबूब है। यही हम भी कहते हैं, इंशाअल्लाह इसकी खैर बरकत होगी। अब चंद बातों का इरादा और फैसला हम सबको करना है। एक तो ये कि जाने वाले भाई का हक ये है, वो तो शहादत के मुद्दे हजरत हाफिज जामिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह के हालात में लिखा शहीद थे ना, थाना भवन गए एक शख्स हजरत की कब्र में फातिहा पढ़ने के लिए, तो कब्र में फातिहा पढ़ रहे थे ऐसे ही, तो मुराकबा किया तो थोड़ी देर में जाने कहा मेरे पे काय को फातिहा पढ़ो, मैं मुर्दा थोड़े हूँ मैं तो जिंदा हूँ, शहीद थे मैं तो जिंदा हूँ। तो भारत उनका वो हक जो मकाम, लेकिन हमारा हक है कि हम उनको इस आदे सवाब करें, हम खुद अपने लिए करते हैं, उनके लिए करें, वो तो अल्लाह ने नवाजा उनको, लेकिन हम अपने लिए इस आदे सवाब करें। इतने उसमें हम सोचें कि उनको जब याद आए भाई, जब साथी को याद आए, भाई को याद आए, बेटा याद आए, तो उस वक्त आप कुलोल्ला पढ़ के बख्श दीजिए, मगफरत की दुआ कर दीजिए, उसका सवाब अपने को मिलेगा एक बार। और दूसरी ये कि इस जिंदगी से सबक लें, और मैं एक अहम बात कहने जा रहा हूँ और आपसे इसे और इस भाई के इस जुदाई का हकीकी हक अगर हो सकता है तो खुद यही है
और मुझे उम्मीद है कि आप उस पर लब्बैक कहेंगे और मैं वही कहूंगा। पहले बताइए कि लब्बैक कहेंगे कि नहीं, हाँ बताइए जरा कौन कौन कहेगा। और तो माशाल्लाह मुझे खबर है कि हथौड़ा है, बहुत सलाहियत वाला गाँव है। हमारे बयान की इब्तदा हथौड़े से हुई है। मैं अभी कह रहा था पूरे गुजरात में जब आया पहली बार तो स्टार्टिंग गुजरात में बयान की हथौड़े से हुई थी। भाई नादिर साहब माशाल्लाह वो हम लोग साथ में रहते थे, वो ही लेकर आए थे हमको। वो ट्रक पे बैठ कर आए थे पीछे ट्राली पे। कोई रास्ता कोई नहीं था। जुमा के दिन आए थे वो पुरानी मस्जिद जाम मस्जिद ऊपर की थी, हौज बड़ा सा था वो, उस पर बयान हुआ था। और कारी साहब को पुराना वाला घर था वहीं खाया था, अभी मुझे याद है वो सिवई खिलाई थी। 28 साल 29 साल पहले बात है, भूलती नहीं, पहली चीज भूलती नहीं है। तो मैं कारी साहब से भी कहा कि आपने हमारा हलत हथौड़ा से कराया था, तो वो माशाल्लाह जितना बयान हुआ सब यहाँ के खाते में जाएगा माशाल्लाह। तो वो ये एक यहाँ की सलाहियत है, इसलिए वो भी मैं एक बात कहूँगा उस पर आपको लब्बैक करना होगा। जो साथी का हक है, शहीद दुनिया से रुखसत होता है तो उसकी रुखसती से भी दिन जिंदा होता है, और शहीद जब जिंदा होता है तो भी उसकी जिंदगी से भी दिन होता है, दिन जिंदा होता है। हमें इस वक्त इसका इरादा करना है और अभी आपको खड़े होके बोलना पड़ेगा। मैं ये सोच के नहीं आया था, लेकिन अभी ये अल्लाह की तरफ से ये असली हक है। इसलिए आप जिस भाई, जो हमारा ये भाई जिस कैफियत में और जिस हालत में अल्लाह के हुजूर पहुंचे हैं, उनकी रूह खुश हो करने के लिए और पूरे खित्ते पर नहीं पूरे आलम में उम्मत पर अल्लाह की रहमत को मुतवज्जे करने के लिए उनकी जो कैफियत थी, आप यहाँ माशाल्लाह कितने औलाद वाले होंगे, कितने बच्चे वाले होंगे, आपसे उनके इस जुदाई का हक ये है। एक तो इसाले सवाब है वो करें, और दूसरा यह हक होता है जाने वाले का कि उसका जो अमल था उस अमल को जिंदा रखें, उस अमल को जिंदा रखें। उस अमल को जिंदा रखेंगे तो खानदान वाले करेंगे उस पर बरकत आएगी, गांव वाले करेंगे उस पर बरकत आएगी। उम्मत पे इस वक्त हालात हैं, उनके इस मौत को अपने लिए एक तज़कीर का सामान समझते हुए आप में से खड़े हो जाएं और बताएं, वो भाई हमारा दीन का इल्म हासिल कर रहे थे, आलिम बन रहे थे, हाफिज़े कुरान थे, और माशाल्लाह कुरान क्या खूबसूरत पढ़ते थे, हम पढ़वाते थे उनसे, अपने दर्जे में सुनते भी थे, नाज कितनी उमदा पढ़ते थे। उनका हक ये है, जाने वाले का तीन हक होता है, उसमें से दूसरा हक ये है कि उसके अमल को जिंदा किया जाए। तो उनका जो अमल था, आप में से खड़े होके बताओ कौन शख्स इस मजलिस में इरादा कर रहा है कि हम अपने बेटे को हाफिज़े कुरान और आलिम दीन बनाएंगे। खड़े होके बताओ, खड़े होके बताओ, माशाल्लाह माशाल्लाह, हाथ नहीं उठाओ, खड़े हो जाओ, पूरा मजमा और भी है, खड़े हो जाओ। मैं नहीं नोट कर रहा हूँ, फरिश्ते नोट कर रहे हैं, अल्लाह के यहाँ रजिस्टर खुला हुआ है, वो नकल हो रहा है। माशाल्लाह ये कह रहे 5 बच्चों को, हम तो यहाँ 50 और 100 500 को लेने आए हैं, ये माशाल्लाह इन्होंने अदा किया कि 5 बच्चों को इसमें दाखिल करें। ये इतना बड़ा मजमा, माए बहने जो सुन रही है वो भी अपना इरादा करें और वो लिखवा दें कि हम अपने बच्चे को, नानी है तो नवासे को, दादी है तो पोते को, हम हाफिज बनाएंगे, आलिम बनाएंगे, दिन का दाई बनाएंगे। अल्लाह कबूल फरमाए। ये जितने खड़े हुए ये फरिश्तों ने नोट कर लिया, मैंने नोट नहीं किया, अल्लाह देख रहे हैं। मैं खुदा की इज्जत का वास्ता देकर कह रहा हूँ कि खुदा की रहमत कितनी मुतवज्जे होगी, हमारे पास कोई अल्फाज नहीं। अल्लाह उसकी बरकत से हमें मगफरत फरमाए और कबूल फरमाए हमको, हमारे खानदान नस्लों को। तुम भी खड़े हो जाओ, हाँ हमारा बच्चा भी खड़े, हम भी हाथ उठाते हैं कि इंशाल्लाह हम अपने पोते को नवासों को इंशाल्लाह बनाएंगे। हाँ ये असर है, आप तशरीफ रखिए, अल्लाह कबूल फरमाए। ये अमल को जिंदा करने की नियत आपने की है, और हमारा गाँव से बड़ी उम्मीद है, बहुत खैर है, बहुत खैर है, अल्हम्दुलिल्लाह। और तीसरी चीज ये है, तो तीसरा आप जो है कि उस जब भी भाई याद आ जाए उसको अपने जैसे भी कहा इशारे सवाब करें, और दूसरा मशाला हक हो गया। तीसरा हक जो होता है कि मरहूम की जो भी मीरास बनती हो, वो तो आप शरी मसला मुफ्ती साहब से पूछ लें,
अगर खुदा ना खास्ता कोई मालूम हो कि आपके इल्म में हो कि कोई नमाज रह गई या बीमारी हो कभी की किसी मजबूरी की, ये तो इंशाल्लाह ये सब होगा नहीं उसके साथ, लेकिन अगर ये शरीयत की बात है इसलिए कहना ज़रूरी है तो इसका खुद मामला साफ कर लें। ये एक तीन बात हो, बाकी तीन बात हम लोगों के यहाँ भी है। हमें आप में से किसी को खबर नहीं कि कब इसका बुलावा आ जाए, तो जाने की तैयारी हम खुद शुरू कर दें। माशाल्लाह मेरा दिल खुश हुआ, बहुत खुश, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह खुश हो जाए, अल्लाह कबूल फरमाए जितने खैर के इरादे आपने किए हैं, इंशाल्लाह ये इसका इसका आप देखेंगे इसकी बरकत, इसका रंग इंशाल्लाह गायब होगा, वो तो कल क़यामत में होगा। ये सब जितने घर में इरादे कर रही है इंशाल्लाह आलिम बनाएंगे, हाफिज बनाएंगे, दीन का खादिम और दाई बनाएंगे। ये शहीद की मौत की बरकत से भी खुदा दीन जिंदा करते हैं, ये एक एक जरिया नमूना है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक अब हमें आपको तैयारी की भी तौफीक दे, हम अपने अमाल का हिसाब करें, हमारे जिम्मे जो कर्जा अमाल में नमाजें कजा बाकी है वगैरह वो सब खत्म कर दें, अदा कर दें, आइंदा की तैयारी करें, गुनाह छोड़ दें, तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें, घरों को पाकीज़ा बनाएं, खता गुनाह से पाक करें, हमारा घर अल्लाह की रहमत उतरने का सबब बने, पकड़ का जरिया न बने। अब ऐसा बना दें करेंगे भाई, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। मैं तो सिर्फ 20 मिनट मुझको कहा था, खबर नहीं कितनी बात हो गई, 40 मिनट हो गई। आप माशाल्लाह बैठे बैठे वो कलर दबाते रहे हो, इसके लिए अल्लाह कबूल फरमाए, बरकत अता फरमाए। अब जितना बड़ा मजमा है मैं फिर से ताज़ियत पेश करता हूँ दिल के से भाई मरहूम भाई के अब्बा को भी और उनकी वालदा को भी कि आपका और बहनों को भी कि ये गम आपका नहीं है, आपको जैसे ख्याल आता रहता ही है हमें भी ख्याल आता है, क्योंकि हम लोगों से वो बच्चा पढ़ता था। जैसे एक माँ को अपने बेटे से उम्मीद होती है तो ये जो एक रिश्ता है पढ़ने पढ़ाने का इसमें भी एक तरफ से दूसरी तरफ से उम्मीद होती है। मैं ये तो शागिर्द नहीं कह सकता और मैं यही बोलता हूँ कि मैं मेरा शागिर्द मैं उस्ताद नहीं, मैं एक साथी और एक खादिम मखदूम का मसला था, मैं तो खादिम था उसकी खिदमत करता था। लेकिन वो क्या खबर कल वो इंशाल्लाह हम सब के लिए दुनिया में भी आखिरत में भी इज्जत का सबब बन जाए, होगा इंशाल्लाह। इसलिए आप गम होना फितरी बात है, हमारे हजरत फरमाते हैं सब्र करना इबादत है और सब्र हो जाना आदत है। दिन गुजर जाता है सब्र हो ही जाता है, लेकिन सब्र होने पे सवाब नहीं है, सब्र करने पर है, जब याद आ जाए और याद आ ही गई तो उस वक्त इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़े और खुदा से दुआ करें, अल्लाह से ताल्लुक बढ़ा दें, फिर इंशाअल्लाह बड़ी खैर आएगी। अल्लाह पाक इस कहने सुनने में इख़लास दे और मुझे आपको खैर की तौफीक अता फरमाए, कबूल फरमाए। अब जितना मजमा है यहाँ सब 3 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़े, उसके बाद 3 मरतबा कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़े और फिर मरहूम को 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े और इशारे सवाब कर दे उनके हक में और जितने मदफून हैं सबके हक में।